हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका वेब ट्यूब एक्स्ट्रा चैनल पर। आज हम बात करेंगे अमेज़न प्राइम की लेटेस्ट रोमांस सीरीज़ द समर आई टर्न प्रिटी सीज़न 3 की। इस वीडियो में बात करेंगे स्टोरी के समरी की साथ उसमें आए हॉट सीन्स की। लास्ट में देखने को मिलते हैं लोला टंग, रेन स्पेंसर, जैकी चैंग एंड इजाबेल ब्रिक्स। स्टोरी में बेली अपने जूनियर ईयर कंप्लीट करने के बाद समर वेकेशन के लिए अपने कज़न्स के पास जाती है। वहाँ अपने पार्टनर जेरमी के साथ टाइम स्पेंड कर रही होती है, लेकिन उसकी लाइफ में एक नया मोड़ आता है जब उसका पुराना पार्टनर कॉर्नेड दोबारा उसकी ज़िंदगी में लौट आता है। इस सीज़न में बेली को अपने फ्यूचर और पास्ट रिलेशनशिप के बीच एक टफ डिसीजन लेना पड़ता है। इस दौरान आपको देखते हो फैमिली इश्यूज, मिसअंडरस्टैंडिंग्स और कुछ बड़े ट्विस्ट जो बेली की पर्सनल लाइफ को डायरेक्ट अफेक्ट करते हैं। सीज़न के एंड तक कहानी बेली के एडल्टहुड के इम्पोर्टेंट फेज तक पहुंचती है, जहां उसे पास्ट और प्रेजेंट डिसीजन उसके फ्यूचर को शेप करते हैं। तो अगर आपको लाइट हार्टेड रोमांस के साथ फैमिली ड्रामा पसंद है तो द समर आई टर्न प्रिटी सीज़न 3 आपके लिए एकदम परफेक्ट ऑप्शन होगा। तो चलिए बात करते हैं इसमें आए हॉट सीन्स की।